वेलकम टू माय चैनल एसएम के हेल्थ टिप्स में अभी सभी लोगों का स्वागत करते हैं। और पिछले बार की तरह इस बार भी नया एक मेडिसिन में लेके आया हूँ। आप देख सकते हैं आपके सामने बोतल है GTX प्लस का। इसका पूरा मैं रिव्यू और जानकारी दूंगा। खांसी का सिरप है, बहुत ही फायदेमंद होने वाला है। इस वीडियो में स्किप मत कीजिए, आप लोगों के लिए बहुत जानकारीदायक है ये मेडिसिन। तो जो लोग देख रहे वीडियो को, और जो अभी तक बहुत लोग हैं कि इस वीडियो को देख रहे हैं मेडिसिन रिलेटेड मेरे चैनल में, सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। सब्सक्राइब के बटन के पास साथ एक बेल आइकन मिलेगा, इसमें दबाइए, क्योंकि मैं ऐसे ही मेडिसिन रिलेटेड वीडियो, स्किन केयर और ब्यूटी टिप्स, डेंटल रिव्यू भी मैं देते रहता हूँ। तो ज़्यादा देर ना करते हुए मैं वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। आप देख सकते हैं आपके सामने है GTX प्लस, ठीक है, और कॉफ सिरप है, वो 100 ml का आ रहा है क्वान्टिटी में, ठीक है। तो उसका क्या फ़ायदेमंद है उसका पूरा मैं जानकारी दूंगा, तो आप देखते रहिए, वीडियो में जुड़े रहिए। देखिए इसका प्रिपरेशन है डेक्स्ट्रोमेथर्पेन, हाइड्रोब्रोमाइड, क्लोरोफिनार्मिन, मेलेट एंड फेनर्मिन हाइड्रोक्लोराइड सिरप, ठीक है। जो शुगर फ्री में है, जो शुगर है वो भी ले सकता है, जो शुगर नहीं है वो भी ले सकता है, ऐसा कोई बात नहीं है। और ब्रांडेड भी बहुत अच्छा है, बहुत पुराना कंपनी है, आप देख सकते हैं आपके सामने ही है। ओकार्ड कंपनी का है फॉर काउज सिरप, ठीक है। खांसी का सिरप है फॉर काउज विथ कोल्ड, ठीक है। ब्रांड भी अच्छा है बहुत, उसका डायरेक्शन है कैसे क्या लेना है, और ब्रांड भी अच्छा है, बहुत पुराना कंपनी है। देखिए मैन्युफैक्चर्ड बाय ओकार्ड लिमिटेड, ठीक है। और उसका MRP है 102 रुपये में, और 7/19 का बना हुआ है, और 6/21 का एक्सपायरी समाप्ति तिथि है, ख़त्म है, ठीक है। तो ये पुराना खांसी है आपका, जो बहुत दिन हो गया खांसी है, लेकिन खांसी कम नहीं हो रहा है। गले में कफ है, थोड़ी देर बाद कफ निकल रहा है, लेकिन बहुत सिरप ले लिया आप, लेकिन कोई भी सिरप फ़ायदेमंद नहीं है। बहुत डॉक्टर भी दिखाए लेकिन कुछ काम नहीं हो रहा है, तो फिर GTX प्लस सिरप आप ले सकते हैं। आपको मिल जाएगा नज़दीकी मेडिसिन स्टोर या मेडिसिन शॉप में, आपको मिल जाएगा GTX प्लस सिरप, ठीक है। बहुत ही फ़ायदेमंद है ये GTX प्लस सिरप। ये 2 चम्मच करके दिन को 3 टाइम ले सकते हैं, ठीक है। 2 चम्मच करके दिन को 3 टाइम, खाना खाने के बाद, सुबह शाम और रात को, नहीं तो सुबह दोपहर और रात को, खाना खाने के बाद ये ले सकते हैं GTX प्लस सिरप। ये पुराना खांसी पूरा ख़त्म कर देगा। पुराना खांसी है, कफ है, ठीक है, और कोई ब्रोंको है, जैसे कि सांस लेने से कोई प्रॉब्लम होता है खांसी लेने के टाइम, तो भी ले सकते हैं, ठीक है। बहुत ही फ़ायदेमंद है GTX प्लस सिरप। जैसे कि घर में बुजुर्ग लोग है, खांसी है, 2 मिनट 1 मिनट के अंतर बहुत खांसी देते रहता है, लेकिन बहुत सिरप ले ले, लेकिन कोई फ़ायदेमंद नहीं हो रहा है, कोई काम नहीं कर रहा है, तो फिर ये आप GTX प्लस सिरप, कफ सिरप ले सकते हैं। और पावरफुल है, GTX प्लस है। और बच्चे के लिए दूसरा डोज है, GTX P है, ठीक है सर, ठीक है, पीडियाट्रिक, तो वो भी ले सकते हैं आप। GTX P कफ सिरप में बहुत ही फ़ायदेमंद है बच्चे के लिए, और एडल्ट के लिए ये है GTX प्लस सिरप। सो थैंक यू वीडियो को पूरा देखने के लिए। जो अभी तक चैनल में नए हैं और पुराने हैं, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। सब्सक्राइब बटन के साथ पास एक बेल आइकन मिलेगा, इसमें दबाइए ऑल ऑप्शन में, क्योंकि मैं ऐसे ही मेडिसिन रिलेटेड वीडियो, स्किन केयर और ब्यूटी टिप्स, डेंटल रिव्यू भी मैं देते रहता हूँ, दांत का रिव्यू। तो पूरा वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। सो थैंक यू।